ये 2 पिन होता है हमारा जो आईसी का इनपुट ग्रिड आता है, और जो आउटपुट ग्रिड जाता है उसके लिए हमारा 2 पिन होता है। एक शर्त कि हमारा जब टीवी के माध्यम से हम साउंड को कम करना चाहेंगे तो हमारा कम नहीं होगा आवाज, यानी कि ये डायरेक्ट हमारा आईसी से इस सेटअप बॉक्स का कनेक्टिंग हो जाएगा। लेकिन सेटअप बॉक्स का कनेक्टिंग हमें प्रोसेसर आईसी से करना है। इसके लिए हमें एक तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, इस टीवी का जो प्रॉब्लम है मैं अभी आपको बताऊं कि प्रॉब्लम ये दिख रहा है कि इस किट को आप देख सकते हैं अच्छी तरह से। ये 8873 भी हो सकता है, 8893 भी हो सकता है, 8895 भी हो सकता है। अदरवाइज लोकल किट है, कोई भी प्रोसेसर ऐसी इसमें लगा हुआ होगा। इसके और भी कई प्रोसेसर ऐसी का नंबर है जो कि आप लगा सकते हैं। प्रॉब्लम ये है कि इसका वीडियो तो ओके आ रहा है, मैं दिखाऊं कि ये वीडियो ओके आ रहा है, बट साउंड जो है इसमें नहीं आ रही है। और साउंड का जब हमने छानबीन किया है तो इसमें कुछ ऐसा फॉल्ट निकला है जिसको कि हम आप सभी के बीच प्रस्तुत करने का कोशिश कर रहे हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, दरअसल इसका स्पीकर वहां पे लगा हुआ है कैबिनेट में, तो मैंने स्पीकर अलग से लगा लिया है, ये आप देख सकते हैं। और मैं एक बार स्पीकर का ग्रेड आपको सुनाता हूं। तो आपने सुन लिया, इसका ग्रेड आ रही है, यानी कि हमारा आईसी काम कर रहा है। आईसी का जो वोल्टेज है प्रॉपर है। आईसी का वोल्टेज मैंने चेक किया है तो 18-20 वोल्ट जो है हमें सप्लाई मिल रही है, कभी 16 वोल्ट भी मिलता है। तो ये आईसी हमारा 203 नंबर का है। तो ये हमारा 15 वोल्ट से लेकर के और 25 वोल्ट के अंदर जो है ये आईसी हमारा काम कर सकता है। तो इसमें अभी 20 वोल्ट सप्लाई आ रही है और ग्रेड भी आ रही है। तो ये सुनिश्चित है कि हमारा स्पीकर भी ठीक है टीवी का, और हमारा आईसी भी ठीक है। आईसी का हमारा संलग्न जो सप्लाई है वो भी ठीक है। अब शर्त ये है कि जो ये हमारा प्रोसेसर आईसी है, मैं अभी इसका नंबर आपको नहीं दिखाया, लेकिन मैं आपको बताऊं कि इसमें स्टिकर लगा हुआ है। तो इसमें एक अनुमान यही लगा सकते हैं जो 8893 या 8873 या 8895 कोई ऐसा ऐसी होगा। सभी का जो है पिन का कंटिन्यूटी सेम होता है और एक दूसरे के जगह पे लग सकता है। ऐसा मैंने पहले भी अपने वीडियो के माध्यम से आपको बता रखा है, जो खास करके मैंने कुछ ऐसे ड्राइंग वगैरह का वीडियो दे रखा होगा उसमें। तो अभी इसमें ये प्रॉब्लम है कि इसका देखिए, जो मेन हमारा 203 ऑडियो ऐसी है उसका सप्लाई ठीक है, उसमें उससे हमारा ग्रिड आउट कर रहा है, ग्रिड आउट कर रहा है। और उसके बाद में जो इसमें प्रॉब्लम दिखा है, जो हमारा प्रोसेसर ऐसी है इसको अपने अंदर ले तो रहा है लेकिन इसको फिर आउट नहीं कर रहा है। यानी ये आप देख सकते हैं, यहाँ से हमारा ग्रिड का पॉइंट आया और यहाँ आया, ऐसे करके आप चल करके आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है हमारा इस पिन पे ये 2 पिन होता है, यहाँ लेफ्ट और राइट। किसी में आप देखेंगे लोकल किट में भी 2 आईसी लगा हुआ रहता है। तो ये 2 पॉइंट होता है, जो दोनों पॉइंट हमारा 28 और 29 नंबर पिन पे, ये प्रोसेसर आईसी के 28 नंबर और 29 नंबर पिन पे जाता है। मैं आपको एक बार गिनती करके दिखाऊं। ये इधर हमारा 1 नंबर पिन होता है और इधर हमारा 32 नंबर पिन होता है। तो 32, 31, 30, 29, ये 29 नंबर और 28 नंबर, ये 2 पिन होता है हमारा जो आईसी का इनपुट ग्रिड आता है। और जो आउटपुट ग्रिड जाता है उसके लिए हमारा 2 पिन होता है। एक हमारा होता है पिन नंबर 32, जो कि हमारा आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है और कैपेसिटर के बाद में यहाँ पे एक जम्फर लगा हुआ है, और इस जम्फर के द्वारा हमारा यहाँ से भी एक जम्फर लगा है, और यहाँ से ऐसे करके यहाँ हमारा घूम के ऐसे पिन नंबर 1, 2, 3 यानी यहाँ दोनों को कनेक्ट कर रखा है। तो यहाँ से ये हमारा ग्रिड है, यानी कि ऑडियो इनपुट है जो हमारा सेटअप बॉक्स इनपुट होगा, और ये हमारा वीडियो इनपुट है, और ये हमारा ग्राउंड है। तो यही 3 पिन का काम होता है जो हमारा
पिक्चर और आवाज दोनों दिखाता है। तो अभी हमारा ये पिन सही है, वीडियो वाला, जो यहाँ पे हमारा वीडियो दिख रही है, लेकिन ऑडियो नहीं सुनाई दे रही है। ऑडियो का तार आप देख सकते हैं मैंने लगा रखा है। स्पीकर में कोई आवाज नहीं है। सेटअप बॉक्स से भी मैंने आवाज बढ़ा कर देख रखा है और टीवी का भी आवाज मैंने बढ़ा के देख रखा है। अब इस सिचुएशन में आपको क्या करना होता है, जो देखिए मैंने बताया था कि इनपुट भी दो होता है, 28 और 29। ये 29 पिन हो गया, सुन सकते हैं आवाज, और ये 28 पिन हो गया। तो पिन नंबर 28 से भी यहाँ से इनपुट हो सकता है या 29 से भी इनपुट हो सकता है। ये चैनल के मुताबिक होता है। जो यहाँ पे अगर एक चैनल लगा हुआ है तो एक ही ग्रेड जाएगा, और दूसरा भी लगा है यहाँ ऐसी तो 2 ग्रेड जाएगा। ये तो रही बात इधर की। लेकिन इधर यहाँ क्या होता है, एक पिन हमारा आउटपुट हो गया ऐसी प्रोसेसर ऐसी का आउटपुट हो गया हमारा 32 नंबर पिन नंबर 32। जहां पे हम क्लिक कर रहे हैं तो कोई साउंड नहीं आ रही है। और एक हो गया हमारा 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, ये 22 नंबर। ये जो 22 नंबर पिन है दोस्तों, ये भी हमारा ग्रिड को आउट करता है। यहाँ 28, 29 से इन करता है प्रोसेसर ऐसी में, और 22 नंबर और 32 नंबर से ध्यान रखिएगा जो हमारा ग्रिड आउट करता है। अगर हम 22 नंबर और 32 नंबर से ग्रिड को आउट नहीं करवा के डायरेक्ट हम यहाँ पे ये एक जम्फर के द्वारा पिन लगा देते हैं, वायर जोड़ देते हैं, तो भी हमारा साउंड तो आएगा। शर्त कि हमारा जब टीवी के माध्यम से हम साउंड को कम करना चाहेंगे तो हमारा कम नहीं होगा आवाज। यानी कि ये डायरेक्ट हमारा ऐसी से इस सेटअप बॉक्स का कनेक्टिंग हो जाएगा। लेकिन सेटअप बॉक्स का कनेक्टिंग हमें प्रोसेसर ऐसी से करना है। इसके लिए हमें एक तो फैल हो रखा है, तो दूसरा जो हमारा पिन नंबर 22 है, इसको हम क्या करेंगे अभी हम दिखाते हैं। इसको हम ये करेंगे दोस्तों कि जो हमारा पिन नंबर 22 से ग्रिड जा रही है, ये आप देख सकते हैं, ये हमारा किसी में देखेंगे AV1, AV2, AV3, लोकल किट में भी AV1, AV2, AV3 का जो है सॉकेट लगा हुआ रहता है। तो इसमें तो AV1 से ही जो है दोनों सॉकेट को ज्वाइंट कर रखा है, लेकिन ये हमारा AV2 के लिए है। तो AV2 का जो पॉइंट है, यहाँ से हम क्या करेंगे, एक वायर लेकर के और इस पिन पे दे देंगे। और यहाँ जो हमारा ये जम्फर लगा हुआ है, मैं दिखाऊं, यहाँ जो ये जम्फर लगा हुआ है, इस जम्फर को हम डिस्कनेक्ट कर देंगे। इससे हमारा ये होगा, जो ये पिन नंबर 32 का जो चैनल है ये बंद हो जाएगा और पिन नंबर 22 का जो है ये चालू हो जाएगा। इससे हमारा रिमोट भी काम करेगा, साउंड कम ज्यादा करेगा, जो टीवी का रिमोट है उससे भी, और हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व भी हो जाएगा। तो चलिए मैं इसको करके दिखाता हूँ आपको। सबसे पहले मैं टीवी को ऑफ कर लेता हूँ। टीवी ऑफ करने के बाद में जो हमारा टीवी AV कोड है मैं उसको भी निकाल दूं। ये आप देख सकते हैं, ये पॉइंट चल के आया है ऐसे हमारा यहाँ पे। तो ये मैं यहाँ पे सोल्ड कर दिया, और ये पिन इसको मैं यहाँ पे सोल्ड कर दूंगा। यहाँ पे मैंने बीच में सोल्ड कर दिया। अब इससे ये हुआ, जो यहाँ का वायरिंग वहाँ तो पहुँच गया पिन नंबर 22 का। अब जो मैंने आपको बताया था कि एक यहाँ जो जम्फर लगा हुआ है, इसको मुझे निकालना है। कर दिया है। और अब चलिए मैं अब आपको एक बार टीवी को ऑन करके और इसको चालू करके दिखाता हूं कि मेरा जो प्रॉब्लम था, साउंड नहीं आ रही थी, वो आ रहा है या नहीं आ रहा है। लेकिन को फाइल्स में दर्ज महिलाओं का उत्पीड़न यानी शादी के बाद उनका जो उत्पीड़न किया जाता है, उसके मामले 2021 तो दोस्तों आपने देख लिया कि मैंने एक जम्फर लगाया यहाँ से यहाँ, और क्यों लगाया, अनलीगल जम्फर नहीं लगाना है। जो जैसे एक अंदाजा का काम होता है वो खतरनाक हो जाता है। मैं एक बार टीवी का साउंड बंद करता हूँ, खतरनाक हो जाता है। तो इसलिए अंदाजा काम नहीं करना है, सोच समझ के करना है। इसलिए मैंने आपको ये बता दिया है कि कैसे मैंने किस प्रोसेस पे इसको मैंने लगाया है। और अब हम चाहें तो टीवी से भी ऑपरेट कर सकते हैं साउंड को, और सेटअप बॉक्स के भी रिमोट से हम टीवी को साउंड को ऑपरेट कर सकते हैं। ये मैं एक बार आपको सुनिश्चित करवाता हूँ। चलिए मैं टीवी के सामने चलता हूँ।
मामले पर वो है राजस्थान। राजस्थान वो राज्य है जहां न केवल दुष्कर्म के मामले ज्यादा हैं, बल्कि नाबालिग लड़कियों से दुष्कर्म के मामले भी आवाज ज्यादा आ रही है और यहाँ हम राजस्थान की बात कर रहे हैं। मैं टीवी के मध्य पेज पर आए जहाँ हम कुछ और आंकड़े रखना चाहते हैं। शादी के लिए भी मजबूर करने के लिए जो अपहरण के मामले हैं वो भी बहुत ज्यादा है। यहाँ भी राजस्थान की ही बात कर रहे हैं। दुष्कर्म के मामले, नाबालिग से दुष्कर्म के मामले सबसे ज्यादा राजस्थान में है और वहीं घरेलू हिंसा अधिनियम के तहत ये दिखाया जाता है कि सिर्फ 507 मामले ही दर्ज किए गए हैं, जो कुल मामलों का मात्र 0.1। 28,000 महिला है तो 12,000। देख सकते हैं कि हमारा साउंड मैं कम कर रहा हूं तो हमारा कम हो रहा है साउंड, और मैं ये बढ़ाऊंगा तो बढ़ रहा है साउंड। यानी कि अगर हमारा ये बटन से कम ज्यादा हो रहा है तो अब आप ये अनुमान लगा सकते हैं जो हमारा रिमोट से भी कम ज्यादा होगा। मेरा कहने का मतलब ये था कि अगर हम डायरेक्ट जम्फर लगा देते तो खाली हमारा ये ऐसी काम करता, और ये ऐसी काम करता तो टीवी हमारा साउंड को ऑपरेट नहीं कर सकता था। इसलिए प्रोसेसर ऐसी के माध्यम से ही हमारा ये कनेक्शन हो गया है। तो अब इससे कोई हमने गलत नहीं किया है। और चलिए अब मेरा टीवी ओके हो गया। यही जानकारी थी आप सभी दोस्तों के बीच प्रस्तुत करने का। तो आई होप कि यह जानकारी ये पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके पसंद करके जाइएगा, और फिर से मिलते हैं आप सभी दोस्तों से नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।